viewers, today I am going to interview Chairperson, Department of Media and Communication Studies, Dr. Kuratullam Malik. Dr. Sabha, kya hal hai? I'm very happy to see you here. और आप तो माशाल्लाह HOD हैं दोनों मेल फीमेल कैंपस के और वक्त गुजर गया तो एंड आल्सो गिव मी योर कंसेंट फॉर वीलॉग तशरीफ रखिए मैडम जी भाई तो मैम मेरे व्यूअर्स को थोड़ा आप अपने बारे में बताएं मैं तो आपको जानता हूं एंड माशाल्लाह यू आर अ वेरी कॉम्पिटेंट लेडी और मास कम्युनिकेशन वी लिव इन द एज ऑफ मीडिया तो मेरे व्यूअर्स को कुछ अपने बारे में जी कि कहाँ आपने ग्रेजुएशन की कहाँ स्कूलिंग की सर आई एम अ रेजिडेंट ऑफ रावलपिंडी इस्लामाबाद आई हैव लिव्ड इन पिंडी इस्लामाबाद ऑल माय लाइफ आई हैव डन माय मैट्रिकुलेशन फ्रॉम सेंट एनीज प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट इन पिंडी व्हिच इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट इंस्टीट्यूशंस देयर आई मीन सम ऑफ द लुमिनाई आर वन ऑफ द मोस्ट रेनाउंड पीपल फ्रॉम दिस एरिया Then I did my bachelor's and then I also did my first master's with English literature from CB College. I mean, we call it HG College for Women, Kashmir Road, but earlier on it was known as CB College. So I did my first master's from there, but then, you know, I had a lot of time on my hands and primarily I realized I loved to read, so that is why I was studying literature, but then I could not come up with some vocation that I would pursue as a result of that degree. So exactly around the same time, Fatma Jinnah Women University was being set up and some of the programs that they were offering were really amazing. So initially I joined an MBA program, but I did not like it that much. You switched to mass communication. I switched to media and communication studies. I did my first master's from Fatma Jinnah and I fell in love with the subject because I was able to inculcate all the things that I've always been interested in. I've always been interested in literature, I was interested in theatre, drama, films, music. So this is one platform and I was also interested in international law. I was interested in a number of subjects. I know you did PhD from University of the Punjab. Yes, sir. काफी पुराना department है. बहुत पुराना है sir. Again, I mean, people in my generation, we did have the opportunity of going abroad or doing my PhD from any international institution. लेकिन being females, हम अपने घर को, अपने बच्चों को, अपने शोहर के करियर को बहुत फोकस करते हैं. So I decided to pursue my PhD from Pakistan. Then I had at that time very limited options. लेकिन उसमें पंजाब यूनिवर्सिटी. Doctor Saab, I know your dad very competent civil servant, and he retired as federal secretary. तो आप जैसे होते थे यंगस्टर CSS ब्यूरोक्रेसी PCS उस तरफ नहीं रुझान हुआ आपका सर व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप दैट इज व्हाट एवरीवन यूज्ड टू से आई वाज अ स्टूडियस चाइल्ड आई लव टू रीड सो बचपन से आपको कहता था कि CSS करना है बट बाय द टाइम केम अराउंड इन एक तो ये आई गॉट मैरिड एट एन अर्ली एज ऑल्सो एंड माई फैमिली डिड वॉज प्रेशराइजिंग मी कि आप CSS एक अटेम्प्ट कर लो लेकिन I preferred academics more, I preferred teaching more. So from the very beginning I've been involved in academics. Immediately after my first master's, मैंने एक university को join किया उसके बाद जब इस्लामिक आई तो I've been here for a very long time now. And I like academics primarily क्योंकि इसमें हमारी student teacher interaction, class environment ज्यादा तो आपका thesis PhD किस पे था सर मेरा जेंडर एक बहुत सेंसिटिव सब्जेक्ट रहा है सो आई हैव बीन लुकिंग एट मोस्ट ऑफ माई रिसर्च मेरे पिछले उसमें भी हमेशा हैज फोकस्ड ऑन जेंडर सो आई वाज लुकिंग एट जेंडर रिप्रेजेंटेशन इन मास मीडिया इन टेलीविजन ड्रामा एंड आई लुक्ड एट PTV के जितने ड्रामे हैं फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग अप टिल नाउ एंड किस तरीके से डिफरेंट गवर्नमेंट्स के साथ कैसे डिफरेंट डेकेड्स में कैसे जो है रिप्रेजेंटेशन चेंज होती रहती है जमाने के साथ कैसे रिप्रेजेंटेशन चेंज होती रहती है We live in the age of media, और आप HODA have been teaching for pretty long time. तो मीडिया आपको जीरो कर देता है हीरो कर देता है मीडिया मीडिया का जो मैं ये सवाल आपसे करना चाहूंगा कि ये जो मीडिया हमारा है
इस वक्त पाकिस्तान में इसका रोल ज्यादा कंस्ट्रक्टिव है या डिस्ट्रक्टिव है या साइड बाय साइड दोनों है? मुझे एक ये क्वेरी बड़ा मतलब आई ऑलवेज आस्क दिस क्वेश्चन। सर जब हम मीडिया की बात करते हैं तो द फोकस शुड बी ऑन द ऑडियंस। जो आप ट्रेडिशनल मास मीडिया है, आपका टेलीविजन है, न्यूज़पेपर्स है, उसकी जो ऑडियंस है दैट इज यू नो दैट उनकी रीडरशिप या व्यूअरशिप। सर जो हमारा ट्रेडिशनल मास मीडिया है, चाहे न्यूज़पेपर्स हो, चाहे टेलीविजन हो, मैगजीन्स हो, तो उसकी जो रीडरशिप है, व्यूअरशिप है, वो प्राइमरीली यू नो इन देयर मैच्योरर ऑडियंसेस हैं, 30+ हैं, 40+ हैं। सो आई डोंट थिंक कि उन ऑडियंसेस को इस उम्र में आके आप ज़्यादा उनको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं या ज़्यादा उनके अंदर चेंजेस ला सकते हैं। जो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक इशू है दैट इज़ द यूथ, और जो लोग इस एज के अंदर होते हैं कि उनके अंदर अभी उनकी ना पर्सनैलिटीज फुली फॉर्म्ड हुई होती हैं, ना उनकी डिसीजन मेकिंग या उनकी जो कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं फुली फॉर्म्ड हुई होती हैं। सो दैट इज़ द एज ग्रुप बिटवीन यू नो इन द टीन्स एंड द अर्ली ट्वेंटीज़, और उनका जो यूजेज है दैट इज सोशल मीडिया। आई एम नॉट एंटी सोशल मीडिया, आई एम बिकॉज आई रियलाइज आई स्पोकन टू मल्टीपल पीपल इन मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स। तो जो इन में बात आती है कि इसको बंद कर देना चाहिए, तो आई हैव ऑफ द ओपिनियन कि इसको बंद कर देना इसका हल नहीं है। इसको हमारी जनरेशन को अब इस प्लेटफॉर्म पे आके इसको स्टडी करना चाहिए ताकि हम इसके जो अफादियत जिसको हम कहते हैं उसको बढ़ा सकें। ये जो जेंडर है आपका, वैसे मास कम्युनिकेशन में काफ़ी स्टूडेंट्स हैं फीमेल, तो फीमेल स्टूडेंट्स डूइंग गुड फील्ड वर्क में, अच्छी हैं, जाती हैं? सर एज यू आर अवेयर हमारा जेंडर सेग्रीगेटेड कैंपस है, सो द कैंपस ऑन द फीमेल साइड वी हैव ओवर 700 स्टूडेंट्स देयर। और अब एंड द सिग्निफिकेंट थिंग इज कि हमारा डिपार्टमेंट माशाल्लाह 17 ईयर्स हो गए हमें सेटअप किए हुए। अर्लियर ऑन जब नया नया था तो रिलेटिवली फ्यूअर नंबर ऑफ फीमेल्स वर गोइंग इन टू द फील्ड, लेकिन आजकल आप क्लास में जाएं और 100 की माशाल्लाह हमारा एक बैच होता है तो 80% बच्चियां फील्ड में जाती हैं। अगर वो डायरेक्टली कोई काम नहीं भी कर सकती तो दे आर वर्किंग फ्रॉम होम, वो कॉन्टेंट क्रिएशन कर रही हैं, वो डिफरेंट मार्केटिंग की अपॉर्चुनिटीज एक्सप्लोर कर रही हैं। सो 90% बच्चे जो हैं हमारे काम करते हैं आजकल, तो है यू नो इस जमाने में तो आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते। एंड यू आर एचओडी फॉर बोथ ऑफ बोथ कैंपसेस, आई एम लुकिंग आफ्टर बोथ कैंपसेस, तो वहां भी बैठती हैं, यू कम हियर। मैं इस स्कूल ऑफ थॉट से था शुरू में कि सेग्रीगेटेड सिस्टम नहीं होना चाहिए, लेकिन जब मैंने कुछ लड़कियों को इंटरव्यू किया तो अगर ये सेग्रीगेटेड सिस्टम ना होता इनका बाप भाई फैमिली इनको घर से ना निकलने देती, और आज वो पढ़ गई हैं, उनमें से जजेस बन गई, मीडिया में आ गई। लेकिन उस कैंपस की मेजर क्या प्रॉब्लम्स हैं मैडम वहाँ? सर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि जब ये यूनिवर्सिटी सेटअप की गई थी तो अंदाज़ा ही नहीं था कि डायनामिक्स ऐसे चेंज होंगे। सो इनिशियली द फीमेल कैंपस वाज ओनली 10% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन। करंटली जो हमारी स्टूडेंट स्ट्रेंथ है वो 60-40 है, सो 60% ऑफ द स्टूडेंट्स आर इन द फीमेल कैंपस एंड 40% एंड प्रॉब्ली लेस आर ऑन द मेल साइड। सो दैट इज टेलिंग अस दैट यू नो, और हमारे पास एक बहुत बड़ी जो स्टूडेंट बॉडी आ रही है वो प्राइमरीली कम फ्रॉम हाउसहोल्ड्स जहाँ पे उनको दे वांट देम टू एक्सपीरियंस द यूनिवर्सिटी लाइफ और द एक्सपोजर दैट द यूनिवर्सिटी गिव्स देम, लेकिन एट द सेम टाइम उनको को एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जाने भेजने से थोड़े से कतरा रहे हैं या अनकम्फर्टेबल हैं। हमारी बच्चियाँ बहुत टैलेंटेड हैं, आप एक एक क्लास में जाएं आप हैरान। लेकिन वो कैंपस में आई, अब मैंने कुछ सालों बाद दोबारा वहाँ पढ़ाया, बहुत ओवरक्राउडेड हो गया है। हालांकि एक दो ब्लॉक नए बने हैं बट इनसफिशिएंट। सर यही है, वी आर ट्राइंग टू गैदर एज मेनी स्टूडेंट्स एज पॉसिबल, और ज्यादातर हमारी क्लास ऑफ 50 होती है एंड द क्लासरूम ऑनेस्टली स्पीकिंग शुड बी अकोमोडेटिंग यू नो बेली 30-40। डॉक्टर साहब एक सवाल ये है कि जो हमारे मुल्क में वो स्कूलिंग से एप्टीट्यूड तो नहीं स्टडी होता, लेकिन मीडिया के स्टूडेंट्स जो आते हैं आपके पास, बीट मेल या फीमेल, क्या इनके लिए एसेंशियल चीज होनी चाहिए टू बी सक्सेसफुल एंड गुड स्टूडेंट्स इन मीडिया? सर कुछ चीज़ें हैं दैट हम अपने बच्चों से कहते हैं कि आप अपने आप को सेल्फ स्टडी करो और अपने अपने स्किल्स और अपने स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करो। सो सम स्टूडेंट्स हैव अ लॉट ऑफ करंट अफेयर्स और पॉलिटिक्स की नॉलेज होती है, न्यूज़ के साथ उनकी एक बहुत स्ट्रांग अफिलिएशन होती है,
दूसरी तरफ कुछ बच्चे होते हैं जिनका लिटरेचर की तरफ, आर्ट्स की तरफ, एंटरटेनमेंट की तरफ रुझान होता है, तो हम उनको कहते हैं कि यू ट्राई एंड परसू एरियाज जिसके अंदर आपका ज्यादा रुझान है। फिर जो हमारा मीडिया के अंदर प्राइमरी आता है दैट इज राइटिंग द टेक्स्ट वर्सेस द विजुअल। सो स्टूडेंट्स हु आर गुड एट राइटिंग, स्टूडेंट्स हु हैव अ स्ट्रॉन्गर कमांड ओवर लैंग्वेज, तो उनको हम कहते हैं कि आप कंटेंट क्रिएशन, राइटिंग, कॉपी राइटिंग की तरफ आप जाएं। और जिन बच्चों का विजुअल्स की तरफ बहुत फोकस होता है, दे हैव अ स्ट्रॉन्ग एस्थेटिक, विजुअल एस्थेटिक, तो उनको हम इंकरेज करते हैं कि वीडियोग्राफी, सिनेमाटोग्राफी उस तरफ जाएं और उन स्किल्स को एक्सप्लोर करें। एंड इन द एंड डॉक्टर साहबा, एक सवाल मैं ये करूँगा कि आप अपने स्टूडेंट्स को, अक्सर मैं जब किसी इंटेलेक्चुअल को, प्रोफेसर को इंटरव्यू करता हूँ, तो अपने स्टूडेंट्स को क्या आप मशवरा देंगे, पर्टिकुलरली फीमेल स्टूडेंट्स को एंड देन मेल? सर, जो प्राइमरीली अगेन बिकॉज वी हैव अ फार स्ट्रॉन्गर स्टूडेंट स्ट्रेंथ ऑन द फीमेल साइड, तो बच्चियों से तो आजकल हमारी तकरीबन हर क्लास में अभी भी वी जस्ट हैविंग एन एग्जीबिशन, उसके अंदर हम यही बात करते हैं कि फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस वो दुनिया की सबसे अहम तरीन बात है, और जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी या एम्पावरमेंट का जो नोशन है वो उनके अंदर इनकलकेट होना चाहिए। तो दैट इज वॉट वी आर ट्राइंग टू डू, बिकॉज अगर आप मीडिया के अंदर जाएं तो मीडिया जो है एक स्किल बेस्ड प्रोफेशन है, एंड ये स्किल्स जो है बहुत जल्दी जल्दी चेंज होती रहती हैं, तो स्किल्स दैट वर नीडेड 10 इयर्स अगो, 20 इयर्स अगो आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम द स्किल्स दैट आर नीडेड नाउ और दैट विल बी नीडेड इन द नेक्स्ट 5 इयर्स। तो हम कहते हैं स्किल्स तो आप कहीं से भी सीख लोगे, लेकिन जो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होना चाहिए, सेंस ऑफ एम्पावरमेंट होना चाहिए, और जो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस की जो रिकग्निशन या उसकी इम्पोर्टेंस है, वो हम कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों में इंकलकेट करें। और सिमिलर टू दैट क्वेश्चन, ये जो मीडिया है, स्प्रेड ऑफ मीडिया चैनल्स, इसने जेंडर को, फीमेल्स को एम्पावर किया? My question. This is a question of political economy and not of gender. अगर इतने channels आए हैं तो it was financially viable at that particular point in time. अभी जो हम future में होते देखेंगे, ये सारे channels probably खत्म हो जाएंगे and there will be more, the focus will be on web content, streaming platforms. आपके जितने बड़े channels हैं वो online चले जाएंगे. जैसे जैसे जमाना बदल रहा है, द फीमेल वॉइस इज बिकमिंग स्ट्रॉन्गर। इनिशियली इट वॉज थॉट दैट द फीमेल प्रेजेंस वॉज ग्रेटर इन द एंटरटेनमेंट जॉनर और एज एन एंटरटेनमेंट व्यूअर, लेकिन अब जैसे जैसे स्पेशली सोशल मीडिया के अंदर तो हम देख रहे हैं कि पोलिटिकल स्पीच या पोलिटिकल कॉन्टेक्स्ट का एक बहुत एक्टिव पार्टिसिपेंट जो है आपका फीमेल है, तो फ्यूचर में तो द डायनामिक्स आर गोइंग टू बी वेरी डिफरेंट। Okay, thank you, ma'am, and I'm obliged, and Allah bless you and this IIU and all of us. Thank you. बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपके आने का, and it's been a genuine pleasure interacting with you and your audience.